लड़का लोग, तुम लोग ये सब चीज पे कभी मत जाना, समझ में गया। कोई ऐसे बाल हटाए, कोई चूहा देख के चिल्ला, ये सब पे मत जाना, ये सब सिग्नल है, समझ में गया। कोई देख के बाल ऐसे ऐसे कर, ये सब मत जाना तुम लोग। भगवान उन सब की रक्षा करे। कलयुग आ गया है, कलयुग में अलग अलग तरीके से बेचारा इतना मासूम प्राणी लड़का पुरुष इसको सताया जाता है। 5,000 रुपया का क्रीम पोत के बेचारा सीधा गुमराह कर दिया जाता है।